ये कपड़े वाला इन लड़कों को कपड़ा दिखाता है जिसमें तो पैसों की गड्डियां होती हैं। फिर ये लड़का तुरंत कपड़े को बंद कर देते हैं। फिर ये कपड़े वाला लड़कों को दूसरा कपड़ा दिखाता है और कहता है सर ये सस्ता कपड़ा है, जो मैंने तुमको पहले दिखाया था ना वो थोड़ा महंगा है। तो ये लड़का कहता है भाई तुम्हें हम शक्ल से गरीब लग रहे हैं क्या, जो सस्ता कपड़ा लेंगे हम तो अच्छा कपड़ा ही लेंगे। फिर ये कपड़े वाला बोलता है ठीक है लाओ मैं कपड़े को काट दूं। तो लड़का कहता है नहीं भाई काटने की कोई जरूरत नहीं है, हमें ये सारा कपड़ा चाहिए। तो ये कपड़े वाला कहता है भाई इसमें तो बहुत कुर्ता बनेंगे, तुम इतने कपड़े का क्या करोगे। तो लड़का कहता है भाई तुम्हें उससे क्या, तुम्हारा कपड़ा तो बिक रहा है ना, तुम पूरे कपड़े के पैसे बताओ। तो कपड़े वाला कहता है भाई साहब ये सारा कपड़ा 30,000 का है। फिर लड़का 30,000 में सारा कपड़ा खरीद लेता है। फिर ये कपड़े वाला कहता है लाओ भाई कपड़े को थैली में डालकर देता हूँ। फिर ये कपड़ा को थैली में डाल देता है और ये लड़के कपड़ा को लेकर जाने लगते हैं। अब इनके साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आप भी मेरी तरह चौंक जाएंगे, लेकिन उससे पहले प्रभु राम का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उसके बाद ये कपड़ा खोलकर देखते हैं तो उसमें तो कुछ नहीं होता, दरअसल उसने कपड़ा बदल दिया था।